बस कोई नहीं। और देखिए ये सभी भाई शौक करें, इम्पोर्टेंट नस्ल जिसको कहते हैं टेपलर। ठीक है जी, आँखों का शौक करें आप लोग। देखें, अगर कहीं आंखें देखी हों तो बता देना। जी, शौक करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए। और भाई को शौक कराना था जी। देखिए, शौक करिए आप लोग, शौक करिए। चोंच का देखिए, शौक करिए। बच्चे हैं भाई इसके छोटे छोटे, बच्चों को दाना भरा रहे हैं। ठीक है जी, इसकी खोपड़ी का भी आप शौक करें, गर्दन का भी शौक करें, आँख का भी शौक करें, और कमेंट्स करते रहें। टिपलर टिपलर टिपलर।